हेलो दोस्तों, कैसे हो आप लोग। उम्मीद करता हूँ आप लोग अच्छे से होंगे। अभी देख सकते हैं हम लोग आए हुए हैं लोडिंग करने के लिए और यहाँ पे बहुत सारी गाड़ी खड़ी है, देख सकते हैं जैसे कि। और ये कंटेनर सब यहाँ पे खड़ा है लोड करने के लिए। और हमारे ये ड्राइवर साहब जो हैं हमारे मित्र, ये देख सकते हैं अभी ये जा रहे हैं नाश्ता करने के लिए। ये देखिए, इधर देखिए, ये देखिए, ये शंभू भाई हैं, ये टेलर चलाते हैं। देख सकते हैं कंपनी इनको बूट दिया हुआ है। और ये सब टेलर अभी सब लोड करके खड़ा है, सब अनलोडिंग के लिए। देख सकते हैं यहाँ पे पूरी लाइन लगी हुई है गाड़ियाँ का, देख सकते हैं दोस्तों। और इधर भी ये सब पार्किंग है, ये सब गाड़ी सब खड़ी है लोड करने के लिए। ओके दोस्तों, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।